मैं अपने स्टूडेंट कौस्तुभ को डिमॉन्स्ट्रेशन करवा रहा हूँ केमिस्ट्री का। इसमें हम लोग मेटल का रिएक्शन एसिड के साथ करवा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया हुआ है और यहाँ पर एल्युमिनियम मेटल को डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डाल के रखा हुआ है और ऊपर मैंने ये उल्टा करके सॉस की बॉटल रखी हुई है। इसमें हाइड्रोजन गैस कलेक्ट हो रही है और हाइड्रोजन गैस को अब हम यहाँ पे बहुत फ्लेमेबल गैस होती है तो इसको हम चेक करेंगे कि क्या इसमें हाइड्रोजन ही गैस है जो कलेक्ट हो रही है। तो अगर यहाँ पे साउंड आ रहा है तो ये हाइड्रोजन गैस है। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल है। एक बार अभी और करते हैं, तब तक पाँच करो जी। तो ये पॉप साउंड है, इसी साउंड को हम लोग पॉप साउंड बोलते हैं और यही टेस्ट है हाइड्रोजन गैस का। अगर पॉप साउंड आ रही है तो ये हाइड्रोजन गैस है। अगर ज़्यादा अमाउंट में कलेक्ट हो जाती है तो धमाका होता है। अभी एक बार फिर करेंगे हम लोग। पाँच कर दीजिए और इसमें मैं करूँगा। पॉप साउंड करो, उठाओ। बहुत बढ़िया। अब तुम्हारी बारी मम्मी। एक बार आप भी करिए। ना ना, मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन अच्छा है एक्सपेरिमेंट आपका।